साथियों कई बार क्या होता है कि मशीन में जो खट खट की आवाज़ आती है ना, तो उसका रीज़न आज मैं बताऊंगा कि खट खट का रीज़न से ये आवाज़ दिक्कत कैसे बनती है। जो टक टक की आवाज़ आती है, तो कई बार क्या होता है, अपनी जो मशीन होती है इसके जो बाइक साइड में ये ग्रिल वेल होता है, इसके अंदर जो चाबी अपनी पड़ती है वो चाबी घिस जाती है, यानी कि कट जाती है चलते चलते। तो इस वजह से और बुश भी अगर डाउन हो जाते हैं तो इस तरीके की आवाज़ ज़्यादा तक आती है कि अब वीडियो में दिखाएंगे किस तरह आवाज़ कैसे आती है। तो उसका समाधान यही होता है कि इसकी जो चाबी है इसके अंदर पड़ी हुई है, जिसके हिसाब से स्टॉक चलता है अपना, ये रहा स्टॉक की चाबी, ये जिस हिसाब से चाबी चलती है तो उसको या उसमें माल भर दे, इसमें नई चाबी लगा ले, जब मशीन खट खट की आवाज़ नहीं आएगी। तो चलाएं मशीन, दिखाते हैं। ये देखें बिल्कुल खट खट की आवाज़ कुछ इस तरह आ रही है, ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी अगर आप इसमें नई चाबी लगाते हैं तो।